देश के मुख्य न्यायाधीश सीजेआई पर जूता फेंकने की कोशिश हुई, उन्हें जूता मारने की कोशिश हुई। अब बहुत सारे लोग इसकी आलोचना कर रहे हैं, सिवाय गोदी मीडिया के, क्योंकि गोदी मीडिया के न्यूज एंकर्स का कहना है कि अरे एक बार जूता फेंकने से सीजेआई का अपमान कैसे हो गया, आज तक जूते चाटने से हमारा तो हुआ नहीं। इस खबर के बारे में आगे बात करेंगे, साथ ही उन मासूम बच्चों की बात करेंगे जिनकी जानें नकली दवाइयों की वजह से जा रही है। पहले ही कहता हूं, कमजोर दिल वाले आखिरी का हिस्सा मत देखिएगा, क्योंकि मामला बहुत सेंसिटिव है और पूरी डिटेल में इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि देश के मुख्य न्यायाधीश सुरक्षित नहीं है, लेकिन देश सुरक्षित हाथों में है। देश की जनता सुरक्षित नहीं है, लेकिन देश सुरक्षित हाथों में है। देश के अस्पताल सुरक्षित नहीं है, लेकिन देश सुरक्षित हाथों में है। देश के बच्चे सुरक्षित नहीं है, लेकिन देश सुरक्षित हाथों में है। और तो और देश की सेना सुरक्षित नहीं है, लेकिन देश सुरक्षित हाथों में है। क्योंकि देश का मतलब ये नहीं है, ये है। जी हां, अडानी साहब, इनके बिजनेस के अलावा कुछ भी सुरक्षित नहीं है, क्योंकि खबर छपी है जिसमें बताया गया है कि सरकार अब ऐसा नियम बना रही है जिसके चलते मुंबई में अडानी को सीमेंट प्लांट लगाने के लिए पर्यावरण की मंजूरी लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। लोगों के लिए ये शॉकिंग न्यूज नहीं है कि केंद्र सरकार ऐसा नियम बना रही है। शॉकिंग न्यूज ये है कि अब तक क्यों नहीं बनाया, क्योंकि पिछले कुछ साल से जैसा चल रहा है देश में, अब तक तो नोटों पे अडानी की फोटो आ जानी चाहिए थी। हुरून इंडिया रिच लिस्ट की रिपोर्ट से पता चला है कि देश में अमीर इतने अमीर होते जा रहे हैं कि 140 करोड़ की आबादी वाली देश में 1687, सिर्फ 1687 अल्ट्रा रिच लोगों के पास कुल 167 लाख करोड़ रुपए की संपत्ति है। यानी भारत की कुल जीडीपी की आधी संपत्ति सिर्फ इतने लोगों के पास है। मैं तो कहता हूं मोदी जी, पूरी जीडीपी उनके नाम कर दो, क्योंकि बाकी लोगों का क्या है, उनका गुजारा तो वैसे भी 5 किलो राशन और धर्म की रक्षा में ही हो जाएगा। इसीलिए तो कोई सनातनी जज पर जूता फेंक कर धर्म की रक्षा कर रहा है, तो कोई फैशन शो को रुकवा कर, जी हां, उत्तराखंड के ऋषिकेश में एक ब्यूटी कॉन्टेस्ट की रिहर्सल चल रही थी, तो वहां एक भाई साहब पहुंच गए संस्कृति की रक्षा करने के लिए। कहने लगे, ये लड़कियां वेस्टर्न कपड़ों में, छोटे कपड़ों में रैंप वॉक करके सनातन संस्कृति का अपमान कर रही है। इनको हम बताएंगे कि लड़कियों को कैसे कपड़े पहनने चाहिए, लड़कियों को अपना पूरा शरीर ढक के रखना चाहिए। ये वही लोग हैं जो कुछ दिन पहले मुस्लिम महिलाओं के बुर्का और हिजाब पहनने का विरोध कर रहे थे। अरे ये मुल्ले मुस्लिम महिलाओं के साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं, ये तो हम हिंदू महिलाओं के साथ करेंगे। गलती इस भाई साहब की नहीं है, इनको मोदी जी ने सिखा रखा है कि इंसान की पहचान उसके कपड़ों से हो जाती है। इसलिए ये लोग हमेशा कपड़ों के हिसाब से इंसानों के कैरेक्टर को जज करते हैं। अरे क्या हुआ, पति को मार के नीले ड्रम में डाल दिया, लेकिन औरत के संस्कार देखो कितने अच्छे थे, साड़ी पहनती थी। ये भाई साहब लड़कियों को वेस्टर्न कल्चर और कपड़ों के खिलाफ भाषण दे रहे हैं, खुद नीचे से लेकर ऊपर तक वेस्टर्न कपड़े पहनकर। लड़कियों को भी कहना चाहिए था कि भाई साहब जा पहले खुद कोई धोती कुर्ता खड़ाऊ पहन के आ, फिर ज्ञान दे। और सच में छोटे कपड़ों पर ज्ञान देने का इतना ही शौक है तो पहले इनको देते। अगर वक्त रहते मंडी में ये ज्ञान बांट दिया होता तो लोग इस काली पहाड़ी के भूतिया जादू से बच जाते। और सच में हिम्मत है तो जिस तरह लड़कियों के ब्यूटी कॉन्टेस्ट को बंद करवाने पहुंच गए, कभी इनके ब्यूटी कॉन्टेस्ट को बंद करवा के देखना।
ये बाइसेप्स और ट्राइसेप्स में बीच बीच के इतना मारेंगे कि वेस्टर्न सर्जरी ही करवानी पड़ेगी, क्योंकि आयुर्वेद में तो उसका इलाज नहीं मिलना। बाबा रामदेव भी कहेगा, अरे बावले, किसी के कपड़ों पे बोलने की क्या जरूरत थी, वो तो मौका देख के किसी को कुछ भी पहनना पड़ सकता है। ट्रंप के बाद मोदी जी को पुतिन ने भी धोखा दे दिया। भारत का सबसे पुराना दोस्त, हर मौके पर पाकिस्तान के खिलाफ भारत का साथ देने वाला दोस्त, अब वो भी पाकिस्तान के साथ फ्रेंडशिप की पींगे बढ़ाने लगा है, क्योंकि रूस ने भारत की कड़ी आपत्तियों के बावजूद पाकिस्तान को JF-17 थंडर फाइटर जेट्स के इंजन सप्लाई करने का फैसला लिया है। मोदी सरकार के बार बार विरोध के बावजूद फैसला लिया है, क्योंकि पुतिन को पता है पाकिस्तान को माल बेचकर पैसा कमा लो, मोदी का क्या है, वो तो गाड़ी में मिर्ची देने से भी खुश हो जाएंगे। ये खबर तो आपने देखी ही होगी, जयपुर के SMS हॉस्पिटल में आग लग गई, कई मरीजों की जान चली गई। इससे पहले राजस्थान और मध्य प्रदेश में जहरीली कफ सिरप पीने से कई बच्चों की जान चली गई। जान बचाने वाली दवाइयां जान ले रही हैं और जान बचाने वाले हॉस्पिटल मौत बांट रहे हैं, और ये बहुत बार हो चुका है इस देश में। अकेले मध्य प्रदेश में 76 दवाइयों के सैंपल फेल हो गए हैं। 76, कफ सिरप से लेकर इंजेक्शन तक सब जहरीले, पैरासीटामोल से लेकर ORS तक सब नकली। पिछले 1 महीने के भीतर मध्य प्रदेश और राजस्थान में 16 मासूम बच्चों की जिंदगी जहरीली कफ सिरप, जहरीली दवाइयों की भेंट चढ़ गई। ऊपर से सितम ये कि शुरुआत में मध्य प्रदेश सरकार ने कह दिया कि दवा में कोई गड़बड़ नहीं है, और राजस्थान सरकार ने भी कह दिया कि सब ठीक है। एक डॉक्टर ने तो दवाई कंपनी को बचाने के लिए, दवाई की गड़बड़ी को छिपाने के लिए खुद वो सिरप पी ली। उस डॉक्टर की खुद की तबीयत बिगड़ गई, जो कह रहा था कि ये दवाई बच्चों के लिए, छोटे छोटे बच्चों के लिए सेफ है। कंपनी को बचाने के लिए शुरुआत में तो राज्य सरकार ने बच्चों का पोस्टमार्टम तक नहीं करवाया, लेकिन तमिलनाडु, जहां पर यह कफ सिरप बनाया गया, वहां जांच हुई तो पता चला कि इसमें केमिकल है जिसकी मात्रा सिर्फ 0.1% होनी चाहिए थी, लेकिन वो कितनी है, लगभग 50%, 48.6% इस हद तक मिलावटखोरी। पेट्रोल डीजल में पानी मिला दिया जाता है, दूध में यूरिया, डिटर्जेंट पाउडर और रिफाइंड ऑयल तक मिला दिया जाता है, चीनी में चॉक पाउडर मिला देते हैं, घी में चर्बी, वनस्पति तेल, पाम ऑयल, डालडा मिला देते हैं, धनिये में लकड़ी का बुरादा, मिर्च में लाल रंग, हल्दी में पीली मिट्टी, मसालों में केमिकल कलर, मेवे में उबले हुए आलू, शकरकंद, सपरेटे का खोआ। खाने की चीजों को कई कई दिनों तक चलाने के लिए लाशों पर छिड़के जाने वाले केमिकल तक लगाकर बेचे जाते हैं। दारू से लेकर दवाई तक सब में मिलावट हो रही है। चंद रुपए का मुनाफा कमाने के लिए लोग वेल प्लान्ड तरीके से लोगों का मर्डर कर रहे हैं। बच्चों के दूध और दवाइयों तक को बख्शा नहीं जा रहा है। बाजारों में, दुकानों में आमतौर पर हर एक चीज के 2 रेट मिलते हैं। पूछो तो दुकानदार बताता है कि ये महंगे वाला शुद्ध है और वो सस्ते वाला मिलावटी है। भाई अगर ये मिलावटी है तो मार्केट में बिक कैसे रहा है? इन चीजों पर नजर रखने वाली एजेंसियां कहां हैं? जिस सरकार को हमने वोट दी थी वो कहां है? लेकिन हमारे देश के लोग ये सवाल कभी नहीं पूछते, क्योंकि ये लोग खुद की जान देने को तैयार हैं, अपने बच्चों को मारने के लिए तैयार है, लेकिन सरकार से सवाल ना, कभी नहीं, ये पाप करने को तैयार नहीं है। इन लोगों के लिए कभी चुनाव का या राजनीति का ये मुद्दा होता ही नहीं। इनको अपने बच्चे नहीं, सरकार बचानी है, धर्म बचाना है। सरकार को भी पता है कि चुनाव से पहले खाते में थोड़े रुपए आएंगे और ये लोग अपने मासूम बच्चों तक को भूल जाएंगे। सही बताऊं तो आजकल मुझे ये लोगों के मरने की ये खबरों पर ज्यादा दुख नहीं होता, क्योंकि जो मर गए वो तो चलो मर गए, लेकिन जो जिंदा हैं वो भी कहां जिंदा हैं। इसी साथ वीडियो में इतना ही दोस्तों। कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए, और लोगों तक पहुंचाइए वीडियो को, शेयर कीजिए, जुड़ने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।